कौन सा हैक यूज कर रहे हो वैसे? भवन हैक का नाम बताना। अरे ब्रो एएसपी तो तुम्हारे पास है, इतना तो बता सकता हूँ मैं। अरे कोई मसला वाली बात नहीं, बता दो कौन सा। ठीक है तो क्या झूठ बोल रहा है ये। The apocalypse. आवाज आ रही है ना इधर? Impressive. ये आ रही है। Impressive. Ammo. I need consumables. Help! तो ये सीन है भाई इसका। अभी प्रोमोट करता है सारा। कह रहा हूँ इसलिए भी थोड़ा लेट आता हूँ इसलिए। तो मैं तो आई थी कहता था थोड़ा वहाँ टाइम देना पड़ता है। वो मार Marked a location. Help! वाला ब्रो। ये विकास तू कहाँ? अबे यार उसने मार दिया। हाँ, क्या करे थे? टारगेट पे कुछ तो लगता तो वो लगता है। तो हमने राइडर रखा है। अबे यार नंबर 3 ब्रो, नंबर 1। Watch out! Help! Watch out!
Watch out! वो गाड़ी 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 No! भाई M249 लेगा तो ले लो। Help! ले रहे ड्रॉप में। Watch out! हाँ बंदा है भाई, एक बंदा मान मिले यार। आया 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 वो गाड़ी आ। हीलिंग कर लो फिर बताता हूँ। Help! ओ भाई और क्या? Impressive. बस और I'm क्या out. होगा यहाँ पे? और बंदे कहाँ हैं? अबे रिकॉर्ड यार, इसकी जानना चाहिए ना। ये भी सही है, और दूसरी तरफ चाहिए पहले पीछे से। अच्छा ऊपर वो ड्रॉप Watch out! मेरे ऐसे दुकान का तो बहुत करना। धूमधाम करो, नेट डालो। एम के विकास कुमार Enemies ahead! आना सामने वाले में कर। Watch out! अच्छा यहाँ से भागे रहो। भाई ओम निकाल लेते हैं तो एमो खत्म हो गई तो मैं तो ओम से मारूंगा भाई इसको। तो ब्रो कौन सा ये इसका? हमें भी बता दो यार बंदे वगैरह, एक दो बंदे हमें भी बता दो यार। तो ब्रो हमें ही बता दो यार बंदे, तुम ही सारे मार रहे हो। हाँ हाँ कौन मारा? Enemies कहाँ से? ahead! एक बॉडी पर। अबे यार मतलब बहुत मारा। यही तो गलत है यार, नंबर
एक तो हमारे लिए भी छोड़ दो। अभी ये टैक्स होता ना, मैं इसको एक ही एमओ में मार देता। देखना ब्रो, देखना देखना देखना। तो कौन सा ये एसपी लगा है? जल्दी जल्दी गाड़ी फाड़ो। गाड़ी पहले इधर आ जाओ ब्रो, गाड़ी फाड़ के इधर आ जाओ कवर में। देखा गाड़ी फाड़। अरे नंबर 1 ब्रो, पहले उठा ले इधर आ ब्रो, उठा ले तो यार इजी। मैं ब्रो कौन सा है यूज करते हो वैसे? भगवान हैक का नाम बताना। अरे ब्रो ये एसपी तो तुम्हारा है, तो मैं तो बता सकता हूँ। अरे कोई मसला वाली बात नहीं, बता दो कौन सा है। देख रहे हो क्या? नहीं तो इतना भी नहीं है। 10 दिन तो यार वक्त ये चीज़ भी पता था बोलता पैसे तसल्ली करनी चाहते हैं। Excellent work. पैसे हमारी काट लोगे तो ये हमारे जो कंफर्म से काट लेते हैं कि मुझे चाचा को दर्द आया, मैंने छोड़ दिया, मतलब कोई बात बाहर में जाए तो कसम से चाचा ने, मैं तो कह रहा था भाई ऑफिस के नहीं कभी मैं जानता हूँ हाँ वो बात सही है, लेकिन उनका काम ये तो चाचा, मेरे चाचा को पता था ये काम चाचा ने क्या करा।